आज हम बात करेंगे बॉश की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के बारे में। ये प्रोडक्ट आप अपनी स्क्रीन पे अनबॉक्स होता हुआ देख रहे हैं। ये बॉश कंपनी ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है जुलाई 2023 के अंदर। तो ये दो नए वेरिएंट बॉश ने लॉन्च किए हैं अपनी फ्रंट लोड कैटेगरी में। तो बॉश की सीरीज 6 कैटेगरी के ये दोनों मॉडल्स हैं जो आते हैं 8 केजी की कैपेसिटी में। 5 स्टार रेटिंग का स्टिकर आपको इन दोनों मॉडल्स के ऊपर लगा हुआ मिलता है, जिसके ऊपर इसका एनर्जी कंजम्पशन और इसका वाटर कंजम्पशन भी रिटर्न होता है। मतलब फुल लोड के अंदर ये वॉशिंग मशीन 68.8 लीटर वाटर कंज्यूम करेगी। वॉशिंग मशीन के टॉप लेफ्ट साइड में आपको इसका डिटर्जेंट डिस्पेंसर ट्रे भी देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको टोटल 3 कंपार्टमेंट मिलते हैं।